Hi, good morning. I'm trying to be as soft as possible because there are other people eating breakfast. Let's like start from here because food and coffee and everything is very important in my life and I'm very sure वो सारी चीज़ें आपकी भी ज़िंदगी में उतनी ही important होगी. But I'm gonna skip the coffee part today because guess what? 2 hours later. Because today I'm meeting one of the fitter coaches who is a coffee expert and not just that, he's also a perfume expert. He's also fitness expert and he's also going to be a candle expert, which is basically a workaholic का description. So I'm going to meet a workaholic today and I'm going to figure out कि वो कैसे इतना अच्छा smell करते हैं. Let's figure. उससे पहले let me eat breakfast. I think you should write down in the comments below अगर आप लोगों को भी ऐसे lips से डर लगता है कि नहीं, जिसमें ऐसे low है जैसे होते हैं. Because in every horror film, जब भी आप इसके अंदर गए हो, वो lift कभी नीचे नहीं आई है. वो हमेशा मेरी इनसिक्योरिटीज और फियर्स मत एक्सपोज करो प्राजक्ता. आई रिक्वेस्ट यू काइंडली. वी आर हियर वेरी एक्साइटेड. आ चुके हैं. कौन सा है? 70. तू नया होता तो दरवाजा तोड़ दे. खोलो. हेलो. हाय. It is nice. But it's on the top floor, so. Yeah, very lucky though. Yeah, so we have a terrace under se. Oh, under se terrace hai? Yes. But garam hai. Terrace hai but garam hai. Yeah. Okay, I'm not here for you. I'm here for the coffee. Honestly, he's won a few coffee championships, so I'm hoping to get a coffee that's better than freaking Starbucks and cheaper also. You will get everything which is better than the freaking Starbucks. बात तो सही है. What is your specialty? I'll go with if you're into milk, then I'll make latte. Latte then. I like latte. In my head, I was thinking about latte, but then I realized कि fitter लोग हैं, बोलेंगे milk, milk, milk. Okay. So these are all my coffee stash. Oh, bhai. And I choose whichever I like in the morning. So सारे सारे अलग अलग चीजें हैं. It smells like heaven here. So you can open it and smell it. This is one. Oh wow, coffee. And so we have different coffees as well. So this is a wine fermented coffee. Wine fermented coffee. Yeah, it is non-alcoholic. Okay. It doesn't have any calories. Uh-huh. But it gives the people who are into drinking, उन लोगों को काफी मजा आएगा इसको सूंघने के बाद. देखो देखो. I'm not into drinking, guys. I'm a Jain. ये फंस गया सी है. Yeah. Yeah. Okay. हाँ. Yeah, so it has a champagne kind. Champagne का smell है. Beautiful, huh? Okay, so you wake up and then you grind your coffee. So I grind my coffee. I make my coffee. I usually have a black coffee in the morning. And then I make my eggs, three eggs. Three eggs with like yolk and all. Yolk, yeah. Three yolks. Three yolks. Three egg eggs, white. So, आपको कॉफी बनाने कितना टाइम लगता है हर रोज? आपकी वाइफ कंप्लेन नहीं करती दिन भर ही आधा घंटा कॉफी बनाता है इसका? ऐसा नहीं बोलती? नहीं, ऐसा कुछ नहीं. So because होता है, अक्सर होता है, अक्सर उनके घर आके लोगों को थपथपा हो जाता है. So अभी I'm going to grind some coffee. Let's make. Okay, so how much did you take for ये कितने कप्स बनेंगे? So basically we have like 50-60 grams of coffee here. We can grind as much we want. Okay. And उतना we can take it out. So basically यहाँ पे there's a knob. Oh my, it smells beautiful. Yes. Wow. So, this
this is a dosing ring. Mm-hmm. This is a Kafuri heat tool. And basically we're just declumping the coffee powder which we have just grinded. And we're just gonna tamp it mm-hmm. so that we have just prepared. So this is called as puck prep. इसको करने में मुझे यूजुअली एक मिनट के अंदर लगता है एवर कॉफी दो मिनट तक रेडी हो जाता है. मुझे लगता होगा कि ये लिया तो मतलब आई हैव टू लाइक डेडिकेट सम गुड 20 50 मतलब 15 टू 20 मिनट्स टू जस्ट लाइक ड्रिंक. तो अगर मुझे एस्प्रेसो कॉफी ना होता तो सिर्फ ये इसमें हॉट वाटर. एस्प्रेसो ओ आई डिडंट नो आई फील सो गवार राइट नाउ. स्टूपिड एस्प्रेसो इट्स ई एस एस्प्रेसो यस एंड लाटे. मुझे ना मुझे पता है कि कैपुचिनो कैपुचिनो नहीं कहते इट्स कैपुचिनो. लुक एट दैट कलर लवली. दिस इज द कॉफी. दिस इज एन दिस कॉल्ड एज एस्प्रेसो. दिस इज एन एस्प्रेसो. यस अभी नाउ वी आर गोइंग टू फ्रॉथ सम मिल्क. तो आपका जब कंपटीशन था दैट वाज व्हिच कंपटीशन. इट वाज सो So here is my title also. I can show you. Yes, hello. So this is a golden aeropress. Basically, mm-hmm. iska competition hota hai. Wait. So इस पे जो सबसे अच्छा brew करेगा, this is a brewer, black coffee brewer. उसको ये मिलता है. This is not with, so it's written here. अच्छा. तो इस ये आपको मिलता है इसमें आपको ब्रू का भी बाय इट. अच्छा एंड इसके कॉम्पिटिशन होते हैं. सो दिस इज कॉल्ड एज एरोप्रेस. ओके एंड द वन हु ब्रूज द बेस्ट विल गेट द गोल्डन वन. ओके सो पुणे में जब हुआ था आई वाज द फर्स्ट वन. इसमें लिखा है 2021 पुणे एरोप्रेस चैंपियनशिप फर्स्ट प्लेस. सो दिस इज वन ऑफ द. तो इसमें बना सकते हैं. यस बना सकते हैं. यू कैन मेक इट इन द गोल्डन वन आल्सो. दिस इज फंक्शनल. इट्स नॉट जस्ट इट्स फंक्शनल. भारी मिस्टेक हो गया सर. एकदम ब्लंडर हो गया. ओके सो दिस इज ये हो गया एस्प्रेसो. अब इसमें मिल्क जाएगा. हां इसमें तुम्हारा कैपुचिनो. कैपुचिनो रेडी करेंगे. सो बेसिकली वी आर पुटिंग सम एयर इनसाइड द मिल्क सो दैट इट फ्रॉथ्स अप एंड यू नो राइजेस इन हाइट. मिल्क इज रेडी. मिल्क इज रेडी. यस नाउ वी आर गोइंग फॉर द पोर. ओके रेडी. वेरी एक्साइटेड. या लेट्स होप इट्स ओके. ओके इट विल बी ग्रेट. Bro, I'm not kidding. This is the best coffee I've ever had. The best. I'm not kidding. Okay, so Mr. Matin Sheikh. Yes. आपके नाम का मतलब क्या है? ये it's one of the 99 names of Allah. तो इसका मतलब होता है powerful and a leader. So all of his names like सारे जो उनके नाम हैं उन सारे qualities होते हैं like different qualities. तो मेरे नाम का मतलब होता है powerful and a leader. Which is so true in your case. I hope so. Yeah, he's powerful because he looks powerful, and he's a leader because you have like multiple ventures. Yeah, आपके चल रहे हैं. चल रहे हैं, and then I used to monitor class के monitor भी बनता था. सच में? हाँ. You're the monitor of your class? I can imagine you. मेरे गांव का like first male graduate और मेरी sister जो है first female graduate. Oh. So that is something very nice about my parents. That's so nice. Got educated. इंजीनियरिंग खत्म की मैंने मुंबई से. यू आर एन इंजीनियर. यस इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर. अरे ये दुखियारों में से एक है. सारे इंजीनियर्स दुख वाले ही होते हैं. बोलते हैं ना कि इंजीनियर्स पहले इंजीनियरिंग करते हैं फिर फिगर आउट करते हैं कि क्या बनना है. ओके सो कट टू मुंबई. यू ग्रेजुएटेड एज एन इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर. फिर क्या किया? फिर कैंपस प्लेसमेंट स्टार्ट हुए थे.
इन्फोसिस में मेरा जॉइनिंग हुआ था, सो आई वॉज वन ऑफ द 13 पीपल फ्रॉम द कैंपस हु गॉट सिलेक्टेड एंड आई वॉज द अंडरडॉग, मतलब लोगों ने मुझे इसको क्या होगा, इसको क्या होगा, मेरा हो गया. टेलिंग यू ही वर्क वेरी वेल अंडर प्रेशर. सो इन्फोसिस, यस. फिर वहाँ से मैसूर ट्रेनिंग के लिए गए. डिड यू लाइक द जॉब? यस यस, आई वॉज वन ऑफ द बेस्ट इंजीनियर्स, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स in the company. Electronics engineering मुझे नहीं आता है. तो आपने electronic engineer किया and you worked as a software engineer. Yes. And then उस time पे क्या हुआ था, parallelly मेरा ये fitness journey भी start हो गया था. अच्छा. So in college only. तो क्या हुआ? Were you like a fat kid or a skinny kid? Very thin. अच्छा, इनका fat to fit नहीं, इनका skinny to fit है. हाँ, तो अगर एक bamboo stick और मुझे साथ में खड़ा कर दो ना, तो bamboo stick will look obese. Can I see the picture if you have that? I have it somewhere, wherever it is, I want to see. Okay, दिखाना मुझे. I was like 55 kg. Oh my god. Now I'm 84. Good. So उस time पे, so जब आपका ना build इतना like small होता है, you don't feel confident, like आप नीचे देख के चलते हो, नजरें भी नीचे रखते हो, and you don't really talk to people very. Did you talk to girls? No. So our college didn't have like, I had two girls. Wow, look at the fortune of those girls. उनके तो पीछे लड़के ही घूमते होंगे. Correct. Yeah, So उस time पे क्या हो गया कि दो बंदे जो पहले लाइक ना टी शर्ट पहन के नॉर्मली कॉलेज आया करते थे, लाइक आई मैं उनको इतना क्लोजली नोटिस नहीं करा, बिकॉज लड़कों को इतना अंदर क्लोजली कौन नोटिस करेगा. लड़के सुंदर नहीं होते. उसके बाद मतलब, बट देन 6 महीने बाद देखता हूँ कि ये दोनों अचानक से तक थोड़ा बिल्ट अच्छा हो गया, तो वो थोड़ा नोटिसेबल लग रहा था, कुछ तो किया हमने, शर्ट पहनना शुरू कर दिया. एंड यूजली शर्ट में लोगों की बॉडी अच्छी दिखती है, अगर बनाया होगा तो ही दिखती है. हाँ, नहीं तो नहीं दिखती, नहीं तो डगला डुगली दिखती है. करेक्ट. सो और उसमें से मसल्स फूट के आ रहे थे. मैंने बोला यार ये क्या कर रहे हैं यार, तो मुझे बहुत इंस्पिरेशन मिला उन दो लोगों से. तो फिर वहाँ से मैंने फिर उनसे इंक्वायर किया कि कहाँ पर से जिम जाना है, तो उन्होंने बोला कि वो लोग जाते हैं धारावी में. मुंबई में धारावी स्लम एरिया, लार्जेस्ट स्लम आई थिंक इन द वर्ल्ड. वहाँ क्यों जाते हैं, सबसे सस्ता मिलता है मुंबई में. मैंने बोला अच्छा ठीक है, क्योंकि हम कॉलेज स्टूडेंट थे, धारावी का सबसे महंगा जिम मिलता है, धारावी का सबसे महंगा जिम विच वॉज अराउंड 500 रुपये पर मंथ. ठीक है, तो वहाँ जाके शुरू हो गया वर्कआउट करना. एंड देन वहाँ से लेकर अभी तक 11-12 साल हो गए, तब से लेकर वर्किंग आउट चल रहा है. वर्किंग आउट चल रहा है, डेली चलता है. Wow. Usually in 19th year. So like what happened, like when you तो कितना टाइम में आप ट्रांसफॉर्म हो गए? So जो मोटे से पतले जाते हैं वो बहुत आसान होता है. है ना? बस खाना कम खाओ हो जाता है और थोड़ा एक्सरसाइज करो. आपको मसल पुट ऑन करना है तो उसमें काफी ज्यादा वक्त लग जाता है. So तब फिटर लाइफ में नहीं आया था उस टाइम पे. मैं 4 साल ऐसे ही लाइक यू नो वही खाना अपना बढ़ा दिया था, पोर्शन साइज इंक्रीज कर दिया था, अंडे डाल दिए थे और ट्रेनर ने वो एक प्रोटीन का डब्बा थमा दिया तो शुरू कर दिया था. तो 4 साल लग गए मुझे थोड़ा बहुत, यू नो 4 साल लगे विदाउट एनी प्रॉपर नॉलेज, जस्ट लाइक ईटिंग मोर फॉर. फिर तब फिटर आया एंड देन लाइफ चेंज. Were you like the first few members of Fitter? Yes, one of the first few members. I'll not say founding members, but जब हो गया था like just launch होता 4 महीने पहले या group बना था 4-5 महीने पहले, तब मुझे किसी ने add किया था. तो उसका भी funny story है कि जब मैं Infosys में था वहाँ पे लोगों ने बोला कि यार एक group आया है Fitter, एंड देन आप join कर लो, आपको शायद नॉलेज मिल जाएगा. और मैं तब तक 4 साल कर चुका था ठीक है जिम में, और मुझे लगता था सिर्फ डाइट होता है 6 केले खाना और 4 अंडे खाना. 6 केले 4 अंडे, कौन सा ग्रुप होगा, लेट मी गो एंड मेबी थोड़ा ज्ञान देके आ जाऊंगा. काइंड ऑफ वो था मेरा एटीट्यूड. तब मैंने ग्रुप ज्वाइन किया और जस्ट मैंने स्क्रॉल किया ऐसा लाइक यू नो देखा, तो ऐसे ऐसे डिस्कशन और ऐसे ऐसे वर्ड्स उसमें यूज किए थे कि मुझे मतलब आई डोंट इवन नो. तो आई वाज हम्बल्ड दैट टाइम कि मैंने बोला कि यार चुप रहता है, कुछ महीने चुप रहता है, सीखते हैं. सो आई लिटरली डिड नो कमेंट ऑन एनी ऑफ द पोस्ट फॉर 6 मंथ्स. आई वाज जस्ट रीडिंग, रिसर्चिंग, कमिंग बैक, स्टडिंग. तब वहाँ से फिर मेरा जर्नी एक कोच की तरफ बढ़ गया था. बट या दैट वाज समथिंग व्हिच वाज इंस्ट्रूमेंटल, लाइक नो जस्ट
सो दैट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जब देखते हो कि कोई और आपसे ज्यादा जानता है तो आपको चुप हो जाना चाहिए कुछ टाइम के लिए. और आई एम हर्ड नाउ आप लोग को चुप करा देते हो, यू जस्ट बैन, यू जस्ट यू लाइक ब्लॉक पीपल ऑन ट्विटर इफ दे आर लाइक बीइंग नास्टी, इफ दे आर बीइंग नास्टी. कोच एंड फ्यू मोर थिंग्स. फ्यू मोर थिंग्स लाइक व्हाट? सो मुझे परफ्यूम्स का बहुत ज्यादा शौक था क्योंकि मेरा जो कॉलेज था वो मुंबई का मोहम्मद अली रोड के पास था. ओके. सो यू नो कि वहां पर अतर मार्केट्स कितने ज्यादा हैं. सो बेसिकली मोहम्मद अली रोड इज फेमस फॉर लॉट ऑफ थिंग्स बट देन अतर आल्सो. अतर तो वहां से मुझे बहुत ज्यादा शौक चढ़ गया था यार अरोमास का. तो दैट इज समथिंग व्हिच पीक माय इंटरेस्ट कि यार कुछ कुछ परफ्यूम्स आई सी 50,000 के आते हैं, 60,000 के, दैट्स ऑन द लोअर एंड. कुछ कुछ 1.5 लाख की, इतना महंगा क्या है लाइक. सो दैट पीक माय इंटरेस्ट और तब मैंने सोचा कि यार नहीं खुद का बनाऊंगा. सो आई स्टार्ट विद अ स्मॉल स्पेस इन कॉलेज. नो दैट वाज आई वाज दैट टाइम इन नागपुर कॉलेज. या नहीं एट दैट टाइम आई वाज वर्किंग विद इंफोसिस. अच्छा. This is just 4 years back. Okay. 4 साल पहले. तो अपने ही बेड के पास एक टेबल बना दिया, वहाँ पे सारे essential oils रख दिए and then I started like making perfume. Yeah, that led to my small lab. That led to my brand. One second, he has his own lab. He makes his own perfumes. You make your own perfumes now. My own perfumes and what is it called? क्या नाम है? So the brand name is pronounced as Hirayat. Hirayat. Yeah, Hirayat. That end wala th is th. Th. Hirayat. Yeah. Urdu. No, it's a Welsh word. Welsh word, eh? Yes. Hirayat. So, Hirayat ka matlab hota hai the home where you cannot go back to. It's a nostalgia where you know it's there but tumhe fir wo wapas nahi ja paata. I want to see like mujhe wo pura dekhna hai aapka setup, perfume ka and everything. And I want to also know how, I mean I also want to see you do you your thing with perfumes but abhi ke liye mera butt dukh raha hai, can we please get up? Yes. Thank you. Now we are in the kitchen again trying to see how he cooks, and all. It's breakfast time, it's almost 11ish. So what are you going to cook now? So usually my breakfast is coffee which we already had. Yes. Now abhi hum log ande banayenge. Ande banayenge? Yes, 3 ande. Mera breakfast mein I have like अगर मैं देखूँ तो 2500 इज नॉट दैट मच ऑल्सो. बहुत ज्यादा है पर है नहीं. डिनर काफी हैवी होता है सो आई यूजुअली हैव लाइक 1500 कैलोरीज के आसपास का डिनर, इसलिए मेरे बाकी सारे मील्स छोटे छोटे होते हैं. हां, आई लव हैविंग हैवियर डिनर एंड जस्ट स्लीप, दैट्स माय थिंग आल्सो. हां, सो अभी मैं बहुत खाऊंगा तो मैं थोड़ा लेजी हो जाऊंगा. आई ट्राई टू ईट लेस. सो 3 अंडे बनाते हैं फटाफट. या अर्शी इज ही अ गुड कुक? ही इज. इज ही कुक्ड फॉर यू? हैज ही कुक्ड फॉर यू? व्हाट डज ही कुक फॉर यू? Butter chicken. Ooh. So what is his love language? Like how does he express his love towards you? No, he doesn't. So matlab, does he like give you gifts to form to say that he loves you? Does he like take you out for dinner? Do you love me? Does he know? He doesn't tell you that he loves you? No. Have you told her that you love her? I did. You've told her. And then I do give her flowers, which was yeah. Which so Jarbera is my favorite flower. So he. कौन सा फ्लावर? Jarbera. कौन सा फ्लावर होता है? It's a white वाला. Daisy family. Oh, so he will give you that? Yeah. Occasionally. Okay. बहुत ज़्यादा देने लगे तो आदत हो जाती है. Oh my God, you. It's like you know having the breakfast daily, so, but at times you want to go and have buffet breakfast. अच्छा. अच्छा एक में ही आप 3 अंडा बना देते हो? ऐसे बनता है क्या? अच्छा ये स्विच इट ऑफ. तो पहले आप गर्म करते हो बहुत ज्यादा, फिर 3 अंडे ब्रेक करते हो, फिर बंद कर देते हो लिड लगा के. और ये नॉन स्टिक है तो इसलिए मैं पानी भी ज्यादा नहीं डाल रहा हूँ, अदरवाइज आई ट्राई टू थोड़ा स्टीम क्रिएट करके. क्या ज्यादा यूज नहीं होता है. एग्जाम मेड. यस. ओह बेसिकली आई लाइक इट लाइक या 50% 75% रॉ. ओह अच्छा, इसमें आप कुछ नहीं डालते हो? सॉल्ट एंड पेपर. पेपर गर्मी के टाइम पे नहीं, मुझे जस्ट हीट, टू मच हीट. या सो जस्ट सॉल्ट एंड या
I think I'll serve it and for myself. Yeah, yeah, because yeah, I've had my breakfast. Yeah, I'm gonna keep everyone hungry and I'm gonna eat my food. I'm sitting in this jhula. Beautiful, bhai, mubarak ho. Ye to aapne meri knowledge mein izafa kiya hai. I thought I'd be alone, but there are like million people standing here just looking at me and reviewing. Just being big. Okay, I was sitting here because I wanted to enjoy some moments of silence, but apparently that's not possible with these men around, yes. Big men here. So abhi, I'm here basically for coffee. The reason why I was here was for coffee jo ho gaya hai, jo ki ek aur bacha hai, mera kab woh main peene wali hu. I want to skip meals and just drink coffee, which is not advisable, but I'm going to do that because my love, my rules. But like another reason main yahan pe aayi thi was because he is big into perfumes also and he makes them. And I want to know and learn everything that I can aaj ke din hi because kal hona ho guys. और आज ही मुझे पता चला है कि कॉफ़ी इज़ अ फ्रूट, इट्स मेड ऑफ चेरी और समथिंग. तो मुझे लग रहा है कि मैं बहुत ही ज़्यादा गवा रूँ. मुझे लगता था मैं 10% गवा रूँ, अब मुझे लग रहा है मैं 50% पे आ चुकी हूँ. अब मैं परफ्यूम के बारे में जानूँगी तो लगेगा शायद तो और ज़्यादा गवा रूँ. सो लेट्स अंडरस्टैंड हाउ ही मेक्स परफ्यूम्स एंड देन ऑल्सो सेल देम. सो गो इन साइड, लेट्स चलो चले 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 चलो चलो फॉलो करो मुझे. दैट्स हिज वर्क एरिया / perfume select collection area / editing, yeah, his video / everything. Yeah. So Tanvi, you want to ask something? Yes. Ye to aapka perfume collection hai. Yes, this is something which I've bought in the last 10 years. It's not a huge one. Mm-hmm. No, it is quite huge. Compared to few people I know, but then no, yeah, this quite is big. My पर्सनल कलेक्शन, बट अभी मैं ज़्यादा परफ्यूम्स खरीदता नहीं हूँ क्योंकि मैं खुद ही बना लेता हूँ. हाँ, तो ये मैं रखा हूँ फिर भी, जस्ट दैट कभी मुझे बोर हो जाए, लाइक घर की मुर्गी दाल बराबर टाइप. तो आई कैन यूज दिस, आई कैन यूज दिस, या सो आई यूज इट एट टाइम. सो लाइक व्हेन यू एंटर लाइक कहीं भी, तो लोग बोलते हैं कि तू आता है तो एक खुशबू आती है, ऐसा कुछ होता है? लाइक हाउ डू यू मेक परफ्यूम? ओके, सो परफ्यूम अगर उसमें ओवर सिंपलीफाई करो इसका डेफिनेशन, तो मेकिंग परफ्यूम्स इज जस्ट मिक्सिंग डिफरेंट compounds, and those compounds will be naturals and synthetic both. Achha. So natural as in what? Natural mein so jaise flower extract ho gaya, flower ka extract ho gaya, jasmine ka ho gaya, rose ka ho gaya, jaise fruits mein se lemon ho gaya, orange ho gaya, uska extract nikal ke people, there's a different process of doing it, but usko use karke you can make perfumes that will be in the natural category. So like can we like see how it's made? Yeah. Unfortunately, my lab mein maintenance chalu hai, so okay. But I can talk about it. I can talk a lot about sense and all. Yeah. So, do you want to go somewhere and yeah, sit and talk? Yeah, ye thoda abhi disturb ho gaya. Ji ji ji. So, basically, I'll talk about this perfume. Iska naam hai the New Monk. New Monk. Do you want to explain the name? Yeah. आई थिंक काफ़ी लोगों को पता चल गया है कि ओल्ड मॉन्क तो पिया ही होगा काफ़ी लोगों ने. दिस स्मेल्स वेरी सिमिलर टू दी रम कैटेगरी ऑफ फ्रेगरेंसेस. सो रम एंड इट हैज चॉकलेट एज वेल. इट इज ब्यूटीफुल. या सो इट्स वेरी हैवी एंड इट्स वेरी स्ट्रॉन्ग. लाइक यूजुअली आई वुड रेकमेंड दिस इन द विंटर्स. दिस इज समथिंग इट्स कॉल्ड एज क्लीन एम्बर. एज द नेम सेज इट्स वेरी क्लीन. सो आई यूजली रेकमेंड इट गोइंग फॉर लाइक ऑफिस वेयर. कोई मुझे पूछता है कि आपको कौन सा सेंस ऑफिस में पहनने चाहिए. सो आई गेट क्वेश्चन, वेरी वेरीड क्वेश्चन. जैसे कल ही मुझे एक कस्टमर आया, बोले कि आई वर्क इन अ एनवायरनमेंट वेयर आई स्मेल लाइक ऑयल बिकॉज ही वर्क इन अ फैक्ट्री. ओके, सो ही वांटेड समथिंग व्हिच विल मास्क द स्मेल ऑफ ऑयल. तो या एंड दिस इज माय लक्ज़री कलेक्शन. दिस इज हाउ इट कम्स इन द पैकेजिंग. वाओ. एंड हिदायत, दिस इज माय न्यू it's my new launch. Oh, this is your new launch? Yeah, I am going to launch this today. So yeah, am I going to sort of be the first one to smell it? Yeah, like apart from your wife and you. Yeah, of course we can try. This is I made it for Jim. Iska naam hai Citrapple. Citrus is an apple. And yeah, Jim ke liye maine banaya tha, khud ke liye 2 mahina use kiya, fir socha ki yaar acha ban gaya, bech dete hain. Bahut acha hai. Yeah, so you can spray it and apply. ऐसा मुझे ऐसे ही करते हैं ना? Yeah, करते तो ऐसे ना. And the problem, yeah, yeah, basically, ऐसा नो कट करना पड़ेगा. Okay. So this is how you spray. Yeah, and
Yeah, so this is what you're not supposed to do. Then you should ever do this? Do you suppose, are you supposed to do this? Right. Either you should just let it stay, let the alcohol evaporate for 5 seconds. And because kya hota na ki agar aap sunge to seedha alcohol andar jata hai. Jaise sanitizers humne use kiya hai covid mein. To humko wo relate kar, I hope you know what I'm trying to say. Ki wo alcohol nahi sungna hai. You have to smell the oil which is in it. So 5 second rakhte hai alcohol ko evaporate. Now ho gaya, I think 50 second ho gaya. Oh, it does smell like apple and like it's citrusy. Yeah, very green. Very green. Very green. Oh, nice. Very nice. You want to smell it again and again? Yeah. So this is what I made. Usually, क्या होता है जिम में बहुत जरूरी है, guys. Scent पहना करो, please. हाँ यार. जिम में. Please यार. और जिम में 3-4 sweatshirt पहन के मत घुमा करो. उससे भी बहुत. हाँ उससे कुछ भी नहीं हो रहा, बस तुम बदबू फैला रहे हो और तुम्हें पता भी नहीं चल रहा है बिकॉज़ तुम यूज्ड टू हो गए उस बदबू से, बट दूसरे लोग नहीं हुए तो उनको वो स्मेल आना शुरू हो जाता है. तो यू शुड, तो दिस इज स्पेशली फॉर जिम. या स्पेशली फॉर जिम और एनी परफ्यूम अगर आप कुछ भी और भी यूज करना चाहो, बट डू वेयर परफ्यूम्स. आई एम गोना ड्रिंक दिस बिकॉज दिस इज गोना बी माय प्री वर्कआउट बिकॉज ऑफ कोर्स आई हैव कम टू मथिन्स प्लेस. तो वो वर्कआउट नहीं करेगा, ऐसा होगा ही नहीं. ही इज गोना टू गो चेंज आई फील एंड शावर. And I'll just sit here, chill, and this is my workout clothes, my all clothes, all in one. See you later. I'm welcoming myself in someone else's gym. And hi, bolo na. Hi. आप सुष्मिता सेन के फैन हो लग रहा है. जो होश था खो गया सुन रहे हो. कुछ कुछ लोग बोलते मैं सुष्मिता सेन जैसे दिखती हूँ साइड एंगल से. लग रहा है क्या? कुछ नहीं बोल रहा. Okay, thank you. Okay, let's go inside and. Let's figure it out. हम क्या करने वाले आज? Let's go. It is almost 2:10 and we will be stalking our Matin and his beautiful wife. अरे भाई! यूके वाले बोले. भाई तू है प्रॉपर. भाई सुनो ना आकर. मैं मेरा खुद का मैं खुदे से करूं कि आज मैं खुदे से मैं खुदे पे ही हूं. रास्ते खराब तो लगा मेरे शूज. मत मत कर वक्त मेरा तू. मेरा खुद का मैं खुदे से करूं कि आज वो भी खुदे से मैं खुदे पे ही. रास्ते खराब तब दुलेट मेरे शूज. बर्बाद मंद कर वक्त मेरा तू. चल चल तेरे तू. वफादार होशियार खबरदार मेरा खुद. चल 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 तेरे तू. बाफाबा सबसे हार मिसाल मेरा खुद. चल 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 तेरे तू. वफादार होशियार खबरदार मेरा खुद. चल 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 तेरे तू. बाफाबा सबसे हार मिसाल मेरा खुद. चल चल. सो वी आर जस्ट डन विद द वर्कआउट. सो अभी हम जाएंगे doing one of my favorite pastimes, that is bowling. So bowling, yeah, let's go to the bowling alley. Yeah. Ar ladki beauty pal kar gayi chul. Airplane,
लड़की ब्यूटीफुल कर गई। ये मैं हार गई। आप मेरा नाम चेंज कर सकते हो टू व्हाटएवर, जस्ट रिमेंबर आई लव द नेम तराना, सो जस्ट गिविंग यू अ हिंट, ही वन, बट कलेक्टिवली हमने इन्हें हरा दिया। ऑफ कोर्स, एंड आई हैड अ ग्रेट टाइम प्लेइंग विद दीस पीपल एंड स्पेशली टीचिंग देम अ बिट अबाउट बोलिंग। मजा आता है ना। एक सेकंड, ऑनेस्टली ये अपने स्पेयर टाइम में बॉलिंग करते हैं, इन्होंने हमसे ये छुपाई थी बात, हमें लगा हाई स्कोर 247 है जो आज तो 138 में शायद रुक गया, बट हाँ मैं खेलता हूँ। बट लोगों को ये भी बताना था कि बॉलिंग इतना आसान नहीं है, ऐसे नहीं कि बॉल उठाया नीचे फेंक दिया, टेक्स सम स्किल, और उस स्किल को कोई भी चीज़ के लिए स्किल की ज़रूरत है, तो थोड़ा प्रैक्टिस आप करोगे तो आप भी बेहतर हो जाओगे इस गेम में, इनफैक्ट कोई भी गेम में। बट सिंस आई नो मोर अबाउट बॉलिंग आई टॉक अबाउट कोचिंग नहीं निकलेगी इनसे। ऑनेस्टली गाइज, मुझे लगता है मैं जलगांव की जलपरी हूँ, मुझे पुणे आके फंसाया गया है, मेरे साथ स्कैम हुआ है, जस्ट बाय द वे। कोई बात नहीं, हम जलगांव आके खेलेंगे। Whatever. Okay, guys. Oh, I hope you all enjoyed this video. I hope you all learned something from him. I hope you understand कि ये आदमी एक चीज़ नहीं करता, बहुत सारी चीज़ें करता है with the same enthusiasm, with the same passion to change something in the world, to make it better, fitter and more aromatic. Aromatic, yes. Keep exercising because we love you, the fitter loves you. Bye.